नमस्कार साथियों, आज आप लोगों का एक बार फिर से स्वास्थ्य समाधान चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि कुछ दोस्तों की तरफ से मुझे रिकमेंडेशन आ रही थी कि सिंपल सर्दी जुकाम बुखार के लिए कोई एलोपैथिक मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन सजेस्ट करिए जो नॉर्मल सर्दी जुकाम बुखार को ठीक कर सकता हो। तो दोस्तों, सर्दी जुकाम बुखार को ठीक करने के लिए कई तरह के एलोपैथिक कॉम्बिनेशंस होते हैं। तो उसमें से आज मैं एक कॉम्बिनेशन आपको बता रहा हूं। फिर भी मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि किसी भी दवा का सेवन अपने नज़दीकी डॉक्टर की देखरेख में करें व उसकी सलाह से करें, क्योंकि हर मरीज़ में अलग अलग सिम्टम्स के हिसाब से अलग अलग दवा यूज की जाती है। तो ये दोस्तों वीडियो केवल नॉलेजेबल पर्पज़ के लिए है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, सबसे पहले जब हमें सर्दी जुकाम बुखार होता है तो उसमें खांसी भी आती है, बुखार भी होता है और कुछ सुस्ती टाइप से भी लगती है। तो दोस्तों, उसी के लिए मैं आप लोगों को एक कॉम्बिनेशन सजेस्ट कर रहा हूँ, जिसमें कि सबसे पहली मेडिसिन हमको ये रैनिटिडीन 150 मिलीग्राम है। इसको लेना है। और ये दोस्तों देख रहे होंगे आप, कोलक्यू नाम से टेबलेट है। और दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे, ये एक्स्टासेफ नाम से मेडिसिन है। तो दोस्तों, इसमें से कोलक्यू जो मेडिसिन है उसको हम दिन में 3 बार सेवन कर सकते हैं और एक्स्टासेफ टेबलेट हम सुबह शाम ले सकते हैं। और रेंटेक 150 मिलीग्राम वो भी हम सुबह शाम ले सकते हैं। इसके साथ दोस्तों, अगर हम चाहें तो कोई भी मल्टीविटामिन भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो था एलोपैथिक कॉम्बिनेशन आपके जुखाम को ठीक करने के लिए। और कभी कभी दोस्तों, चूँकि एक्स्टासेफ एंटीबायोटिक है तो वहाँ पर कभी कभी एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती है। हम केवल कोलक्यू टेबलेट के ही इस्तेमाल से अपने सर्दी जुकाम बुखार से निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आ रहे हों तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।